इस लड़की को ऐसी अजीब बीमारी है जो डॉक्टर भी समझ नहीं पा रहे हैं। ये है कैटलिन, सिर्फ 12 साल की। 1 महीना पहले ही अचानक इसकी छींक शुरू हुई और अब रुकने का नाम ही नहीं ले रहा। वो हर मिनट में 20 बार छींकती है और एक दिन में 12,000 बार। और अब हालत ये हो गई है कि ना स्कूल जा पा रही और ना कोई काम। कैटलिन कहती है कि पहले मुझे लगा एलर्जी है, लेकिन फिर पेट में दर्द, पैरों में कमजोरी और खाने तक में दिक्कत होने लगी। डॉक्टर को ही पता नहीं कि उनके साथ हो क्या रहा है। उसके फादर कहते हैं कि जब वो टेंशन में होती है तो छींक और तेज हो जाती है। और सबसे अजीब बात, उसकी छींक तभी रुकती है जब वो सो जाती है या फिर जब वो गाने सुनती है। और अब उसकी एक ही ख्वाहिश है कि उसकी छींक किसी तरह रुक जाए ताकि वो दूसरों से हंसते हुए कह सके कि मैं एक बार टीवी पर गई थी छींकने की वजह से।